إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم امين الحمد لله آج 23 اور 24 شعبان المعظم 1438 ہجری کی درمیانی رات 20 مئی 2017 اور ہفتے کا دن ہے۔ بھائیو، ہماری آج کی گفتگو رمضان مبارک 1438 ہجری کے کانٹیکسٹ میں ہے۔ پچھلی جو ہماری گفتگو تھی اسی کی کنٹینیوشن ہے جو ہماری ویب سائٹ ahlesunnatpak.com پر تقریباً 80 منٹ کی گفتگو اپلوڈڈ ہے اور اس کا عنوان تھا مسئلہ نمبر لیو 53A، رمضان مبارک کے صحیح فضائل قرآن حکیم اور 17 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں۔ انشاءاللہ آج اسی گفتگو کو آگے لے کر چلیں گے اور یہ نشست بھی مزید دو نشستوں میں مکمل ہوگی، ایک آج مسئلہ نمبر 53B اور اگلی دفعہ انشاءاللہ مسئلہ نمبر 53C، جس میں کل ملا کے میں تقریباً 70 فقہی احکام و مسائل رمضان المبارک کے روزوں سے متعلق انشاءاللہ کور کروں گا۔ آج کی گفتگو ہوگی مسئلہ نمبر نیو 53B، رمضان المبارک کے صحیح فقہی احکام و مسائل، اور اسی عنوان سے مسئلہ نمبر 53C اسی کا پارٹ ٹو انشاءاللہ اگلی دفعہ ہوگا۔ آج کے درس میں انشاءاللہ جتنی آیات اور احادیث آئیں گی میں انشاءاللہ ان کے مکمل ریفرنسز دوں گا، اور خصوصاً جو کریٹیکل احادیث ہیں ان کے نمبرز علماء حرمین، بیروت اور دارالسلام کی انٹرنیشنل نمبر کے مطابق دوں گا، جس کے مطابق پوری دنیا میں عربی کتب شائع ہوتی ہیں۔ اس کے باوجود اگر کسی کی کوئی کیوری ہو تو لیکچر کے اینڈ میں سوال کر سکتے ہیں، اور بعد میں جو ہماری ویب سائٹ کے اوپر فرحان بھائی کا، حارث بھائی کا، یوسف بھائی کا اور معظم بھائی کے نمبر دیے میں واٹس ایپ، ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ہر ٹاپک کے اوپر کوئی نہ کوئی میرا کلپ انشاءاللہ بھیجوا دیں گے۔ میں نے اکتوبر 2016 کے بعد سے ای میلز کے جواب دینے کے اعتبار سے معذرت کر لی ہے، ان کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے۔ بھائیو، انشاءاللہ ہماری یہ جو دو نشستوں میں گفتگو ریکارڈ ہونے جا رہی ہے یہ رمضان مبارک کے فقہی احکام و مسائل کے اعتبار سے ایک انشاءاللہ ویڈیو بک بنے گی انشاءاللہ، اور بڑی انٹلیکچوئل ترتیب کے ساتھ میں نے یہ دو لیکچر تیار کیے ہیں، جن میں انشاءاللہ میں جنت کے 8 دروازوں کی نسبت سے کل 8 سب ٹاپکس کور کروں گا، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 1957۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، جن میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے الریان، جو خالصتاً ان لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں رمضان مبارک کے روزوں کا
اہتمام کیا کرتے تھے وہ اس دروازے سے داخل کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل فرمائے, آمین. تو جنت کے 8 دروازوں کی نسبت سے میں شروع ہی میں ان 8 سب ٹاپکس کو ذکر کر دوں تاکہ ہمارا انٹرسٹ جو ہے اس حوالے سے برقرار رہے. سب ٹاپک نمبر 1 ہوگا رؤیت ہلال, یعنی مون سائٹنگ کے ایشو سے ریلیٹڈ جو آج انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ ہم ڈسکس کریں گے. ٹاپک نمبر 2 روزے کی ڈیفینیشن اور روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے اور کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا. ٹاپک نمبر 3 روزوں کی قضاء اور کفارے سے ریلیٹڈ, یہ 3 ٹاپکس انشاءاللہ آج ڈسکس ہوں گے اور 5 انشاءاللہ اگلی کلاس میں. ٹاپک نمبر 4 روزوں کو مؤخر یعنی ڈیلے کرنے اور فدیہ سے متعلق صحیح احکام و مسائل. ٹاپک نمبر 5 مسافر کے روزوں سے ریلیٹڈ. ٹاپک نمبر 6 روزوں کی سحری اور افطاری سے ریلیٹڈ, اور اس میں خصوصاً جو سنی شیعہ کنفلکٹ ہے اور بون آف کنٹینشن ہے افطار ٹائم کے حوالے سے انشاءاللہ میں اس کو اگلی دفعہ ڈسکس کروں گا. ٹاپک نمبر 7 صدقہ فطر سے ریلیٹڈ, اور ٹاپک نمبر 8 جو ہے وہ شوال کے 6 روزوں سے متعلق انشاءاللہ اگلی دفعہ ڈسکشن ہوگی. آج انشاءاللہ ہم پہلے 3 ٹاپکس کور کریں گے اور اگلے 5 ٹاپک انشاءاللہ اگلی دفعہ 53C, آج انشاءاللہ 53B مسئلہ. ڈیٹیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سب ٹاپک نمبر 1 اور وہ ہے رؤیت ہلال کا صحیح مسئلہ. رؤیہ عربی میں کہتے ہیں دیکھنے کو اور ہلال کہتے ہیں چاند. یہ ہا آنکھوں والی ہے, اس کے نیچے زیر ہے. چاند دیکھنے کا مسئلہ the most critical issue of moon sighting, انشاءاللہ اس کو میں ڈسکس کروں گا. میرے بھائیو یہ جو چاند ہے اس کے حوالے سے قرآن حکیم میں کئی مقامات کے اوپر آیات نازل ہوئی ہیں, لیکن ان میں سے 2 مقامات امپورٹنٹ ہیں جو میں شروع میں ڈسکس کروں گا. اس کے بعد انشاءاللہ 5 صحیح الاسناد حدیث اور پھر 5 علمی پوائنٹس انہی آیات اور صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی. پہلا مقام میرے بھائیوں قرآن حکیم میں ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 189. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الاہلہ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آپ سے سوال کرتے ہیں چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کے اعتبار سے کہ چاند گھٹتا اور بڑھتا کیوں. تو اللہ تعالیٰ آپ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا جواب ارشاد فرما رہے ہیں. قل ہی مواقیت للناس والحج, اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ یہ لوگوں کے لیے اوقات کی کیلکولیشن کا ذریعہ ہے, ٹائمنگ کی کیلکولیشن کا ذریعہ ہے, اور حج کے جو اوقات ہیں ان کو معلوم کرنے کا ذریعہ ہے. یعنی یہ جو چاند ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک کیلنڈر ہے جو آسمان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے لٹکا دیا ہے. جس طریقے سے نارتھ سٹار ہے قطبی ستارہ, جس کے ذریعے ہم اگر قطبی ستارے کی طرف رخ کر لیں تو ہماری دائیں جانب کے اوپر جو ہے وہ ایسٹ یعنی مشرق ہوگا, بائیں جانب پہ ویسٹ, اور پیچھے جو ہے وہ جنوب ہوگا. اسی طریقے سے یہ جو چاند ہے یہ بھی دنوں کی کیلکولیشن کے لیے بڑا آسان ذریعہ ہے. انشاءاللہ میں ابھی آپ کو اس حوالے سے سمجھا بھی دوں گا. اور قرآن حکیم میں ایک اور مقام پر اس کے گھٹنے اور بڑھنے کے اعتبار سے جو ذکر ہے وہ سورہ یاسین کی بڑی مشہور آیت ہے, آیت نمبر 39 اور 40. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ, اور ہم نے رمضان جو چاند ہے اس کی منازل جو ہے وہ مقرر کر دی ہیں گھٹنے اور بڑھنے کے اعتبار سے. حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ, یہاں تک کہ یہ کھجور کی جو خشک ٹہنی ہے اس کی طرح بالکل باریک ہو جاتا ہے. لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ, سورج کے لیے یہ چیز شایع نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے ایسی اس کی جو مدار کو مقرر فرمایا ہے
कि वो चांद को कभी पकड़ नहीं सकता, वललैलु साबिकुन नहार, और ना ही जो रात है वो दिन से पहले आ सकती है, यानी जो टाइमिंग सेट है उसके मुताबिक। वकुल्लुम फी फलकी यसबहून, और जितने भी अजराम फलकी हैं तमाम के तमाम आसमान में अल्लाह ताला के हुक्म से तैर रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से खास कैलेंडर है। अब आप इस कैलेंडर को भी समझ लें, यानी अब ऑडियंस जो मुझे देख रहे हैं, मैं आपके एतबार से वो चांद की शक्लें बनाऊंगा, दो एक्सट्रीम शक्लें, चांद जब निकलता है और जब बिल्कुल चांद आखिरी तारीखों में होता है, ये उसकी सूरत हाल होती है चांद की। ये जो आपके दाएं जानिब है, ये चांद जब निकलता है तो इस शक्ल में नजर आता है, जिसका पेट जो है वो राइट साइड के ऊपर होता है, तो आपको यूं चांद नजर आएगा और बिल्कुल बारीक, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ना शुरू होगा, ये सेंटर तक पहुंचेगा सातवीं तारीख को, फिर जब 14 तारीख होगी ये तो पूरा गोल हो जाएगा, और फिर इस तरफ से गोल कम होना शुरू होगा, फिर ये 21 तारीख को इसका हाफ बनेगा सेमी सर्कल, और एंड पे ये चांद जो है वो यहां पर बारीक बिल्कुल एंड पे जाकर हो जाएगा, जिस तरीके से पाकिस्तान के झंडे पे। अब ये पाकिस्तान के झंडे के ऊपर जो चांद बनाने वालों ने उस वक्त गौर फिक्र नहीं किया कि वो चांद उन्होंने आखिरी तारीख का बना दिया, इसलिए आप देखें कि वो जमात इस्लामी वालों ने जब अपना झंडा बनाया तो उन्होंने ऐसे चांद भी शो किया हुआ, वो ऐसे किया हुआ है, तो वो बेसिकली काश ऐसा ही होता हमारे झंडे के साथ भी कि वो पहली का चांद बनाया जाता, यानी एक नया मुल्क शुरू हो रहा था, पर एक गलती हुई, इसकी कोई शरी तावील तलाश कर लेंगे उलमा और जो पॉलिटिशियंस हैं मिलके। पर आपको मैं यानी समझाने के लिए आसान ये है कि जो पाकिस्तान के झंडे के ऊपर चांद बना हुआ है वो आखिरी तारीखों का होता है, जिसका पेट जो है वो लेफ्ट साइड पे होता है, और जिस चांद का पेट राइट साइड पे होता है वो पहली तारीख का चांद होता है। तो ये पूरा इसका सर्कल है, किधर से शुरू होके यहां तक, तो ये 29 से 30 दिनों के अंदर ये मुकम्मल होता है, बाज महीने 29 के होते हैं, बाज 30 के होते हैं। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से कैलेंडर है, और जिसको थोड़ी सी समझ है, जिस तरीके से मैंने बताया पेट को अगर आप अंदाजा लगा लें कि उसकी कर्व किस तरफ है, तो आप फौरन अंदाजा लगा सकते हैं कि ये इस वक्त चांद की कौन सी तारीख जारी है। तो ये अल्लाह ताला ने एक खास मामला फरमाया लोगों के लिए। जाहिर है कि जब घड़ियां नहीं थी, इसी तरीके से लोगों के पास आसानी के साथ ज़राए मयस्सर नहीं थे, तो लोग डायरेक्शन के लिए नॉर्थ स्टार को इस्तेमाल किया करते थे समुद्रों के अंदर, और तारीखों के लिए चांद ही को इस्तेमाल किया जाता था। अब मेरे भाइयों, इसी कॉन्टेक्स्ट में कुल 5 सही इस्नाद हदीस इंशाल्लाह मैं डिस्कस करूंगा, और उन्हीं की रोशनी में 5 इल्मी पॉइंट्स रुकियत हिलाल के हवाले से, मून साइटिंग के हवाले से इंशाल्लाह। और ये 5 अहदीस जो हैं, मैं इनके नंबर्स जो है वो मिश्कात की नंबरिंग बताऊंगा, और मिश्कात को मैंने डिक्लेयर किया है मिश्कात इज द इनसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस, अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की जितनी किताबें हैं ऑलमोस्ट 13 किताबों के ये नोट्स हैं, सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामिया तिर्मिजी, सुनन अबी दाऊद, सुनन निसाई, सुनन इब्ने माजा, अल मुत्ता इमाम मालिक, मुस्नद अहमद, अल मुस्तदरक लिल हाकिम, सुनन कुबरा, अल बैहकी, और बाकी किताबें, उनके ये नोट्स हैं 6294 अहदीस 6294, 3 PDF फाइल्स इसकी शेख ज़ुबैर निज़ई रहमतुल्लाह तआला की तहकीम और तखरीज के साथ हमारी वेबसाइट ahlesunnatpak.com पे मौजूद है, आप डाउनलोड करें, और इन्हीं नंबर्स के ऊपर इनके फुट नोट्स पे आपको जो प्राइमरी किताबें हैं बुखारी और मुस्लिम उनके नंबर भी मिल जाएंगे, और उसके अलावा जो किताबें हैं उनके हदीस के नंबर्स और उन पे हुक्म भी लगे हुए इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, और मिश्कात में इसका नंबर है 1969। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम रोजा ना रखो जब तक के रमजान का चांद ना देख लो, और रोजा रखना बंद ना करो जब तक के अगला चांद यानी शवाल का चांद ना देख लो, अगर मतला अबर आलूद हो यानी बादल हो, बादल छाए हुए हो आसमान पर, तो अंदाजा मुकर्रर कर लो। अब ये अंदाजा क्या है, वो बुखारी और मुस्लिम के अगले तरीक में मौजूद है मिश्कात में इसी नंबर पे 1969 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महीना 29 दिन का भी होता है
तुम रोजा ना रखो जब तक के चांद ना देख लो, और अगर मतला अबर आलूद हो यानी बादल छाए हुए हो तो फिर 30 की गिनती पूरी करो। उसमें जो कहा गया अंदाजा मुकर्रर करो, यहां 30 का लफ्ज भी आ गया, 30 की गिनती पूरी करो यानी शाबान के 30 दिन शुमार करो। ये अंडरस्टूड हो जाएगा, अगर बादल आ जाएंगे तो हमने यही समझना है कि शाबान के 30 दिन। दूसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, मिश्कात में 1973। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शक और एहतियात का जो रोजा है उसको रखने से मना फरमाया और फरमाया कि तुम में से कोई रमजान से एक या दो दिन पहले रोजा ना रखे, यानी शाबान की आखिरी तारीख हो। कोई गैर निकालने से कहे कि जनाब मैं चलो एहतियातन एक दो रख लूंगा, इससे मना किया गया ताकि रमजान का प्रोटोकॉल भी बरकरार रहे। तुम में से कोई रमजान से पहले एक या दो दिन रोजा ना रखे, हां मगर उसे इजाजत है जो पहले से रखता चला आ रहा हो, यानी जिसने पूरा शाबान ही रोजा रखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है सही मुस्लिम में कि बसाओकात आप पूरा शाबान भी नफली रोजे रखा करते थे, उसके लिए इजाजत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरहमत फरमा दी। तीसरी हदीस सुन्नत अबी दाऊद में है सही सनद के साथ, मिश्कात में 1979। सैयदना इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि लोग चांद देखने के लिए जमा हुए तो मैंने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी कि मैंने रमजान मुबारक का चांद देख लिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझ अकेले की गवाही पर खुद भी रोजा रखा और बाकी लोगों को भी रोजा रखने का हुक्म इरशाद फरमाया, यानी चांद देखने के लिए किसी एक सच्चे मुसलमान की गवाही काफी है, बशर्ते कि वो सच्चा हो, झूठ ना बोल रहा हो, कोई पॉलिटिक्स ना कर रहा हो चांद निकालने के लिए, जिस तरह उम्र हमारे इलाकों में होता है, सच्चा इंसान तो वो काफी है। चौथी हदीस सही मुस्लिम से है और मिश्कात में इसका नंबर है 1981। अबुल बख्तरी ताबी का बयान है कि हम उमरा के लिए रवाना हुए और रास्ते में एक जगह पड़ाव किया और फिर चांद देखने के लिए इकट्ठे हो गए, यानी रमजान मुबारक का महीना शुरू होने वाला था। जब हमने चांद देखा तो किसी ने कहा ये दूसरी का चांद है और किसी ने कहा ये तीसरी का। यहां पे भी होता है, यानी रुयत हिलाल कमेटी चांद जब अनाउंसमेंट करती है अगले दिन जब चांद नजर आता है कहता नहीं ये दूसरी दर है, कहता नहीं ये तीसरी दर लगता है। ये आज का मसला नहीं, हमेशा से ही मसले हो रहे हैं। किसी ने कहा दूसरी का है, किसी ने कहा तीसरी का। फिर हमने एक शख्स को सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास भेजा तो उन्होंने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान की इब्तदा की मुद्दत चांद की रुयत यानी चांद को देखना मुकर्रर किया है। 29 के केस में तो जाहिर चांद देखा जाएगा, जब 30 शाबान के आपने पूरे कर लिए तो अब चांद देखने की जरूरत नहीं है, जाहिर 30 से ज्यादा तो महीना होता ही नहीं शाबान का, कोई भी और महीना चांद उसकी रुयत यानी देखने को मुकर्रर किया है वो उस वक्त शुरू होगा जिस वक्त तुम चांद देखोगे और अगर मतला अबर आलूद हो तो शाबान की गिनती पूरी करो और उसके 30 दिन शुमार कर लो। और एक और तरीक में सही मुस्लिम की आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हदीस के कॉन्टेक्स्ट में इब्ने अब्बास कहते हैं फरमाया कि बसाओकात अल्लाह ताला भी चांद को जरा बड़ा करके दिखा देता है लोगों की रुयत की आसानी के लिए, लिहाजा इस बयान में ना पढ़ो कि ये दूसरी का है या तीसरी का है, जब चांद नजर आ जाए तो उसके मुताबिक रोजों की इब्तदा कर। तो ये बहुत क्रिटिकल हदीस है। अब पांचवी हदीस भी सही मुस्लिम से है लेकिन ये मिश्कात में मौजूद नहीं है, ये बहुत कंक्लूडिंग हदीस है सही मुस्लिम में, इसका इंटरनेशनल नंबर है 2528 जो कॉन्टिन्यूस नंबरिंग है और जो नंबरिंग फवाद अब्दुल बाकी की है भटो वाली नंबरिंग उसमें इसका नंबर है 1087 लेकिन ये मिश्कात में हदीस मौजूद नहीं है। ये हदीस सही मुस्लिम में 2528 और जो दूसरी नंबरिंग है उसमें 1087 और जो सही मुस्लिम दारुस्सलाम वालों ने छापी है ये सही मुस्लिम, इसके ऊपर दोनों नंबरिंग मौजूद है, कंटिन्यूस नंबरिंग भी और दूसरी फवाद अब्दुल बाकी वाली भी जिसमें कुल 3333 हदीस है और कंटिन्यूस नंबरिंग में जो है वो 7563
बहरहाल मैंने सही मुस्लिम की नंबरिंग का जो इख्तलाफ है इसके ऊपर मेरा क्लिप भी चढ़ा हुआ है, जिसे शौक हो तो आप लिख दें सही मुस्लिम की नंबरिंग और साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। तो ये मैं आपको इसमें से ये हदीस भी दिखा देता हूँ, पहले इसकी अरबी वर्डिंग भी और इसके चैप्टर की हेडिंग भी, ये जो मैंने रेड किया हुआ है उस पोर्शन को आप कैमरे में हाईलाइट कर दें। सही मुस्लिम इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 2528 जो कॉन्टिन्यूस नंबरिंग है, और जो फवाद अब्दुल बाकी की नंबरिंग है उसके मुताबिक 1087। ये हदीस मिश्कात में नहीं थी इसलिए मैं ओरिजिनल किताब सही मुस्लिम से दिखा रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको तर्जमे वाली सही मुस्लिम भी यहीं पर दिखा देता हूँ, बाद में इंशाल्लाह मैं इस हदीस का मतलब बयान करूंगा। ये मेरे भाइयों सही मुस्लिम जो है वो अहले हदीस मकबे फितर का तर्जुमा है, क्योंकि आज कुछ बातें उन्हीं के लिए ज़्यादा तकलीफदेह होंगी अहले हदीस के लिए और अहले तशय्यों के लिए, तो मैंने ये अहले हदीस का तर्जुमा जो है वो मकबे इस्लामिया का जो शेख बैलिज़ई साहब की मिश्कात भी जिन्होंने छापी, ये कॉन्टीन्यूस इंटरनेशनल नंबरिंग के ऊपर है। इसके ऊपर दो पेजेस दिखाने हैं, पहले लेफ्ट वाला पेज दिखाएं सली के साथ जिसके ऊपर हेडिंग है अंडरलाइन मैंने किया हुआ है रेड कलर में, और चैप्टर की हेडिंग भी मौजूद है इसमें जो इंटरनेशनल नंबरिंग है सही मुस्लिम की 2528। उसके बाद ये वाला पेज भी जरा दिखा दीजिएगा जिसमें पूरे हदीस के अल्फाज मुकम्मल हो रहे हैं, फिर मैं इंशाल्लाह इस हदीस को डिटेल के साथ बयान करता हूँ और इसमें से जो रिजल्ट निकल रहे हैं इंशाल्लाह वो भी मैं डिस्कस करूँगा इंशाल्लाह। ये मेरे भाइयों सही मुस्लिम मैंने आपको दिखा दी। ये पांचवी हदीस थी जो आज मैंने बयान करनी है, और ये मुस्लिम शरीफ के अलावा और कई किताबों में ये हदीस मौजूद है, मैं इंशाल्लाह उनके नंबर्स भी बताऊंगा। पहले सही मुस्लिम की जो हदीस है इसको सुन लीजिए। कुरैब दावी कहते हैं कि मैं किसी काम से हजरत मुआविया इब्ने अबी सुफयान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मिलने के लिए मुल्क शाम गया, ये उनकी मलूकियत का जमाना था, तो वो शाम गए, तो कहते हैं कि शाम में मैंने रमजान का चांद जुमा की रात को देखा। जुमा की रात से मुराद है जुमेरात और जुम्मे की दरमियानी रात, उसमें मैंने चांद देखा। फिर मैं मदीना वापस आया तो अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा कि तुमने चांद कब देखा शाम में, इतने दूर गए हुए थे, 40 दिन की मुसाफत थी तकरीबन आप समझ लें 1000 किलोमीटर के करीब। तो मैंने अर्ज किया कि हमने तो जुमा की रात में चांद देखा, यानी जुमरात और जुम्मे की दरमियानी रात में। तो इब्ने अब्बास ने कहा कि वाकई क्या तुमने चांद देखा था? उनका बिल्कुल देखा, जुमरात और जुम्मे की दरमियानी रात यानी जुम्मे की रात में देखा। तो इब्ने अब्बास ने फरमाया हमने तो हफ्ते की रात चांद देखा मदीना शरीफ में, यानी शाम में चांद सऊदीया से भी पहले नजर आया। ये अब जो सऊदीया सऊदीया की रट लगाई हुई है इनसे जरा पूछे कि अगर अफ्रीका में और शाम में सऊदीया से पहले चांद निकल आए तो फिर आपको ये खिलाफत और ग्लोबल मून साइटिंग हजम हो जाएगी। फिर ये कहते हैं दुनिया में कहीं भी चांद नजर आ जाए तो पूरी दुनिया में कर लेना चाहिए, और कहीं से मुराद सिर्फ सऊदीया पे आगे सुई अटक जाती है, या अहले तशय्यों की ईरान के ऊपर आगे सुई अटक जाती है। भाई सऊदीया से भी पहले सही मुस्लिम की हदीस है 2528, शाम में चांद नजर आया था हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे में मलूकियत के अंदर। तो अभी यही होना चाहिए, फिर ये रट नहीं लगानी चाहिए कि सऊदीया के मुताबिक करें, ये रट लगाएं कि अफ्रीका और शाम के मुताबिक करें, क्योंकि वहां तो पहले नजर आएगा ना, वो तो मज़ीद मगरिब में, हम तो GMT+5 है और सऊदीया जो है वो GMT+3 है, फिर इस तरीके से वो उस तरफ जाएंगे तो उसमें पहले चांद नजर आएगा, लेकिन ये फौरन भी हो जाए ना वो आई पाई शायद शुरू कर देंगे। ये मैंने इल्जामी और फकी वाला जवाब दिया एंटी वन। तो हजरत इब्ने अब्बास कहते हैं कि हमने तो मदीना शरीफ में हफ्ते की रात को चांद देखा, यानी जुम्मे और हफ्ते की दरमियानी रात, तो हम तो पूरे 30 ही रोजे रखेंगे। यानी उन्होंने कहा कि हजरत मुआविया के इलाके में शाम में मदीना शरीफ से भी एक दिन पहले चांद नजर आया, तो हमने उनकी गिनती नहीं पूरी करनी कि जी उनकी गिनती में जब 30 पूरे होंगे तो हमारे तो उस वक्त 29 हुए होंगे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने तो पहले शुरू कर लिया, तो हम तो अपने 30 पूरे करेंगे या फिर हम चांद देखेंगे उसके मुताबिक करेंगे। तो उस शख्स ने पूछा कि फिर हजरत मुआविया का देखना और उनका रोजा उसकी क्या हैसियत है? अमीर मोमिनीन है, हुक्मरान है वक्त के, उनके रोजे खराब हो गया? तो हजरत इब्ने अब्बास ने फरमाया हम मुआविया को नहीं देखेंगे बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही हुक्म दिया था
कि दूसरों का देखना, क्या हुक्म दिया था कि दूसरों का देखना हमें कफायत नहीं करता। तो ये इब्ने अब्बास का जाती फतवा नहीं था, ये हदीस मरफू है। बात जो अब सऊदी अरब की वो रियाल वगैरह की वजह से इंप्रेस हुए मैं ना, तो वो कहते हैं नहीं जी वो तो इब्ने अब्बास की जाती राय है, हमारे लिए कोई मानना जरूरी नहीं है। अल्लाह के बंदे हदीस पढ़ो, ये इब्ने अब्बास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इसे मरफू कर रहे हैं, और इसके मैंने अरबी वर्डिंग भी आपको पढ़ के सुना दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उन्होंने इसे मरफू किया है कि आपने हुक्म दिया है कि दूसरों का देखना हमारे लिए कफायत नहीं करता, शाम वालों का जो देखना है चांद वो मदीना वालों के लिए कफायत नहीं करेगा अगरचे शाम में पहले नजर आ जाए। अब ये जो हदीस है ये अपने मफहूम के एतबार से बिल्कुल वाज़ह, और इसमें से रिजल्ट निकालना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन फिर भी मैं चीज अर्ज कर दूं कि इस हदीस के ऊपर ये हदीस पांच मुहद्दिसीन ने अहले सुन्नत के कम से कम ये हदीस ली है, सही मुस्लिम में तो आई, इसके अलावा और किताबों में, और पांच के पांच मुहद्दिसीन ने इसके ऊपर एक ही तरह का बाब बांधा है, और बाब की हेडिंग ये बांधी है कि दूसरे इलाकों का देखा हुआ चांद अपने इलाके के लिए मोतबर नहीं है, हर इलाके के लोग अपना चांद खुद देखेंगे। मुस्लिम शरीफ की मैं वर्डिंग तो आपको अरबी वाली दिखा चुका, और इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह तआला ने यही हदीस मुस्लिम शरीफ की 2528 जो है जामिया तिर्मिज़ी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 693 नंबर दी है। यह है जामिया तिर्मिज़ी दारुस्सलाम की अरबी वाली इंटरनेशनल नंबरिंग के ऊपर 693 नंबर है इस जामिया तिर्मिज़ी का, मैं आपको खोल के बता दूं और उसके ऊपर चैप्टर की हेडिंग भी बता दूं। ये सबसे पहले तो ये वाली दिखाएं, चैप्टर की हेडिंग इसमें नजर आ रही है राइट वाले पेज के ऊपर जो आपके राइट पे है, और उसके बाद आपकी जो लेफ्ट के ऊपर पेज है उस पेज को भी कवर करें, उसके ऊपर पूरी वो हदीस रिपीट हुई हुई है जो सही मुस्लिम के अंदर है 2528 जामिया तिर्मिज़ी में 693 इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक। और इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह, यह है सलफ का मनहज, सलफ का फहम। अब सलफ का फहम सबको भूल चुका है, किसी को ईरान से फंडिंग होती है तो वो सलफ का फहम भूल चुका है, किसी को सऊदीया से फंडिंग होती है तो वो सलफ का फहम भूल गए हैं। अब वो कहते हैं सऊदीया के मुताबिक करें, तो मैंने तो आज बहुत बड़ी फकी दे दी है कि सही मुस्लिम 2528 नंबर पे सऊदी अरब से भी एक दिन पहले शाम में चांद नजर आ गया था हजरत माविया के दौरे मलूकियत के अंदर। तो अब ये सऊदी की रट नहीं लगानी चाहिए, बल्कि कहना चाहिए अफ्रीका और शाम के इलाकों में जब चांद नजर आए उसके मुताबिक पूरी दुनिया को रोजे रखने चाहिए, अगर आपकी डॉक्ट्राइन हम माने। तो ये मेरे भाइयों जामिया तिर्मिज़ी में इसके ऊपर बाब क्या बांधा इमाम तिर्मिज़ी ने, बाब मा जा अली लिकुल्ली अहली बलदिन रुयतहुम, उस चीज का बाब के हर इलाके के रहने वाले लोगों ने अपनी रुयत के मुताबिक चांद को देखना है और रोजों को रखना है। तो इमाम तिर्मिज़ी नंबर वन है जिन्होंने इसके ऊपर बाब बांधा हमारे सलफ में से 693 नंबर हदीस के ऊपर। दूसरे हैं इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम इब्ने खुज़ैमा, जिनकी सही इब्ने खुज़ैमा है, उन्होंने इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 1916 हदीस के ऊपर यही बाब बांधा। तीसरे इमाम है इमाम तहावी अल मुतवफ़ा 321 हिजरी, जिनको हनफी भी अपना इमाम मानते हैं, उन्होंने शरह मुश्किलुल आथार में 481 नंबर हदीस के ऊपर यही बाब बांधा और सेम नतीजा निकाला। चौथे इमाम इमाम इब्ने अब्दुल बर, जो समझ ले शाम में अहले सुन्नत के बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं 5वीं सदी हिजरी के अंदर, उन्होंने 592 नंबर हदीस दी है 592 अपनी किताब अल इस्तिज़कार में, और उसमें उन्होंने लिखा है कि इस बात पर इजमा है, इमाम इब्ने अब्दुल बर लिखते हैं इस बात पर इजमा है कि अंदलुस जो स्पेन है उसकी रुयत का एतबार खुरासान यानी अफगानिस्तान ईरान इस पट्टी में नहीं होगा, इस पे इजमा। अब जो इजमा को चैलेंज कर रहा है आज के दौर के अंदर तो वो फिर अपने आप को सलफी ना कहे, वो सलफ के फार्म से हट चुका है। ये इमाम इब्ने अब्दुल बर का फतवा है कि उस जमाने तक इजमा था मुसलमानों का 5वीं सदी तक कि जो अंदलुस स्पेन के अंदर है उधर कोई चांद देख लेता है उसकी रुयत का एतबार खुरासान में, क्योंकि खुरासान में तो बाद में चांद नजर आएगा, उस तरफ से नजर आना शुरू होता है ना,
स्पेन तो उससे भी आगे, सऊदीया से भी आगे है ऊपर करके यूरोप की तरफ, तो उसकी रुयत का एतबार नहीं होता। और पांचवें इमाम है इमाम नववी, सातवीं सदी हिजरी के अंदर, अल मुतवफा 676 हिजरी। उनके बाप की हेडिंग तो मैंने आपको सही मुस्लिम के बाप चूंकि उन्होंने बांधे हैं वो मैंने आपको शुरू में दिखा दी, उन्होंने भी यही हेडिंग बांधी है कि हर इलाके की अपनी रुकियत का एतबार होगा। तो ये सलफ का फॉर्म भी मैंने बयान कर दिया। अब मैं वही गांधी साहब वाला जुमला रिपीट करूंगा कि इल्म के मैदान में जज्बात की कोई हैसियत नहीं होती। अब किसी ने गुस्सा नहीं खाना कि यार ये काली दाढ़ी वाले छोकरे ने इतने बड़े बड़े बुजुर्गों की और मुफ्तियों की गलतियां निकालनी शुरू कर दी हैं। ये इल्म का मैदान है, इल्म किसी की मिरास नहीं है। ये हम अल्हम्दुलिल्लाह जो भी फिरका वारियत की लालच से बालातर होकर गुफ्तगु सामने रखेंगे वो उसका रद्द जिसने करना है वो इल्मी तरीके से, इंशाल्लाह इल्मी तरीके से। तो रद्द सही मुस्लिम का अगर को रद्द कर रहा है फिर उससे तो हम हदीस की हुज्जियत के ऊपर बात करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने हदीसें दिखा दी। अब मैं पांच इल्मी पॉइंट्स कुरान और सुन्नत की रोशनी में, जो कुरान हकीम से मैंने आयात बयान की और पांच सही इस्नाद अहदीस में, इंशाल्लाह उनको पांच इल्मी पॉइंट्स में डिस्कस करूंगा ताकि हर हवाले से कंक्लूजन हो जाए। इल्मी पॉइंट नंबर वन, रमजान का तायुन चांद को देखकर किया जाएगा, ना कि कोई एस्टिमेटेड कैलेंडर बनाया जाएगा कोई मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके। अलबत्ता इन चीजों के हवाले से टेलीस्कोप हो, दूरबीन या माहिर फलकियात हो, एस्ट्रोनोमर्स, उनकी मदद जरूर ली जा सकती है। दूरबीन की भी मदद ली जा सकती है लेकिन चांद को देखना यह जरूरी होगा अहदीस की रोशनी से, क्योंकि चांद का देखना शायर इस्लाम में से है, जस्ट लाइक आजान। आज अजान की कोई जरूरत नहीं है, मैं तो बहुत कम ही होता है कि अजान की आवाज सुनकर मस्जिद में जाता हूं, पता होता है एक बड़े जोर की नमाज है, उसके एतबार से चले जाते हैं। अजान की आवाज आए या ना आए ऑफिस में उम्र नहीं आती है। तो अब अजान की जरूरत बाकी नहीं रही, लेकिन शायर इस्लाम के तौर पर हम अजान देते हैं, इस सुन्नत को कोई खत्म नहीं कर सकता। इसी तरीके से तवाफ के पहले तीन चक्रों में जो उम्र के लिए तवाफ होता है, रमल करना यानी मर्द का अकड़ कर चलना, वो तो उसका कॉन्टेक्स्ट बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि कुफारे मक्का कहते थे मुसलमान मदीने में गए हैं वो तो बीमारियों की सरजमीन है कमजोर होंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि पहले तीन चक्कर जो है वो रमल करना है। तो अब तो उसकी जरूरत ही नहीं है, लेकिन सुन्नत आज तक बाकी, सुन्नत अपनी जगह रहेगी, उसको कोई खत्म नहीं कर सकता। बाकी जावेद अहमद गांधी साहब का ये कहना कि अगर जोहर के वक्त बादल नजर आ जाए और बिल्कुल अंधेरा छा जाए तब भी हम घड़ी को देखकर ही रोजा खोलते हैं, हम ये नहीं होता कि अंधेरा नजर आ गया तो अब हम रोजा खोल लें, तो उस वक्त तो हम एतमाद जो है वो आसमान के ऊपर नहीं करते बल्कि घड़ी के ऊपर करते हैं। तो बिल्कुल ये उनकी दलील सही है, लेकिन घड़ी के ऊपर जो हम एतमाद कर रहे होते हैं मेरे भाइयों वो डेफिनेट, सोलर कैलेंडर जो है वो डेफिनेट है। 31 जनवरी 2001 को जो तुलू आफ्ताब का टाइम है वो 31 जनवरी 3001 को भी वही हो, सोलर कैलेंडर पे कोई फर्क नहीं आता तुलू और गुरूब के एतबार से। लेकिन जो कमरी कैलेंडर है, ल्यूनर ईयर्स जो है, ल्यूनर कैलेंडर है, उसमें तो आप डेफिनेट कर ही नहीं सकते। इस दफा रमजान का महीना अगर 29 का है तो हो सकता है अगली दफा 30 का है, उससे अगली दफा फिर 30 का है, फिर 30 का है, फिर 2-29 के आ जाए, तो ये तो आप प्रिडिक्ट कर ही नहीं सकते, ये पॉसिबल ही नहीं है। लिहाजा ये उनकी दलील इस एतबार से बिल्कुल गलत है कि हम घड़ी को देख के चूंकि चल रहे होते हैं तो घड़ी को देखकर हम जो है वो सूरज से रिलेटेड टाइमिंग को जरूर एडजस्ट कर सकते हैं, चांद से रिलेटेड चीजों को हम घड़ी की बुनियाद के ऊपर या कैलकुलेशन की बुनियाद के ऊपर नहीं कर सकते। वो प्रिडिक्ट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, अंदाजा तो लगाया जा सकता है, सॉफ्टवेयर भी बने हुए हैं, मेरे इल्म में भी है, अक्सर उकात वो सही कैलकुलेशन भी कर देते हैं, लेकिन अहदीस की रोशनी के अंदर फिजिकली चांद का देखना जरूरी है। तो सोलर ईयर्स के अंदर आप देखें जनवरी अगर 31 का है तो हमेशा 31 का होगा, लेकिन चांद के महीनों में अगर रमजान 29 का है कभी 30 का होगा, कभी 29 का होगा, कभी फिर 30 का होगा, ये चेंज होता रहेगा। लिहाजा दोनों को एक जैसा मानना ये बिल्कुल गलत कयास है, इसको हम बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करते। और इसमें हिकमत क्या है, आप देखें कि गर्मियों और सर्दियों की नमाजें तो हम एंजॉय करते हैं,
चारों मौसम, खुसूस सब कॉन्टिनेंट में तो चारों मौसम होते हैं, इसी तरीके से अमेरिका में भी चारों मौसम होते हैं, लेकिन गर्मियों और सर्दियों के रोजे उसी सूरत में एंजॉय किए जा सकते हैं जबकि इसको ल्यूनर ईयर के एतबार से लेकर चला जाए। वरना तो अगर जून जुलाई के रोजे होते हैं तो हर दफा जून जुलाई के होते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने जो चांद का साल 255 दिन का 255 डेज और सूरज का जो साल है सोलर ईयर जो है वो 265 का रख के 10 दिन के फर्क से, ये रमजान शरीफ जो है सोलर के जो 265 दिन और चांद के 255 दिन, ये जो 10 दिन का फर्क है, 355 और 365 दिन, ये जो 10 दिन का फर्क है, इसकी वजह से वो हमारे जो रोजे हैं वो आस्ता आस्ता ट्रैवल करके सर्दियों में आ जाते हैं, फिर आस्ता आस्ता ट्रैवल करके गर्मियों में आ जाते हैं और पूरे साल के अंदर ये रोटेट करते रहते हैं 355 दिन और 365 दिन की वजह से। अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये दोनों ही अल्लाह के कैलेंडर हैं, अल्लाह ही के ईयर्स हैं, चाहे वो ईस्वी वाला हो, सोलर ईयर हो या ल्यूनर ईयर हो। इस एतबार से जो ये वो हैप्पी न्यू ईयर को लिख के भेज दे 1 जनवरी के ऊपर, तो लोग कहते हैं जनाब ये तो हमारा साल ही नहीं है। भाई किसने कहा है कि आपका साल नहीं है? आपकी नमाज की टाइमिंग तो है ही सूरज के साथ, तो चांद के साथ तो है ही नहीं। आप चांद के को देख के क्या नमाज की टाइमिंग करते हैं? भाई सूरज भी अल्लाह का है, चांद भी अल्लाह का है, लिहाजा सूरज के एतबार से जो सोलर ईयर्स के महीने हैं वो भी अल्लाह के हैं, उनके लिए भी जो है वो हैप्पी न्यू ईयर ठीक है, और इसी तरीके से ल्यूनर ईयर के लिए भी हैप्पी न्यू ईयर ठीक है। ये कोई दीन का मसला नहीं, इसको जो मौलवियों ने बिदत वाला इशू बनाया वह बिल्कुल बातिल है। मसला नंबर 110 ए के अंदर मैंने इसको डिस्कस भी किया था। इल्मी पॉइंट नंबर 2, अगर मतला अबर आदूद हो तो हम सुन चुके सही बुखारी और मुस्लिम की अहदीस की रोशनी में, बादल हो तो ये एज्यूम किया जाएगा कि चांद नजर नहीं आया, अगरचे साइंस बता रही हो कि चांद की उम्र जो है वो 25 घंटे हो चुकी है, अगर ये बादल गायब होते तो डेफिनेटली चांद नजर आ जाता। तब भी हुक्म यही है कि जब मतला अबर आलूद होगा तो शाबान को आपने एज्यूम करना है कि 30 का है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, तो 30 दिन आपने पूरे करने होंगे, उसके बाद चांद आए नजर या ना नजर आए बराबर है, क्योंकि यकुम रमजान जो है वो होगी, अंडरस्टूड है, क्योंकि महीना 29 या 30 का होता है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस में बयान कर चुका हूं। इल्मी पॉइंट नंबर 3, हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर की जो मैंने डिटेल्ड हदीस बयान की सही मुस्लिम से 2528 जो तिर्मिज़ी के अंदर भी मौजूद है, सही इब्ने खुज़ैमा के अंदर भी, मुश्किलुल आसार इमाम तहावी की किताब के अंदर भी, और अब इस्तिस्कार किताब जो है इमाम इब्ने अब्दुल बर की उसके अंदर भी मौजूद है और बाकी किताबों के अंदर, उससे बिल्कुल ये क्लियर हो गया कि रुकियत का एतबार अपने इलाके की रुकियत का एतबार होगा, ना कि सऊदीया या पाकिस्तान की रुकियत का एतबार होगा, क्योंकि हमारे यूरोप में और अमेरिका में जो बरेलवी हजरात हैं वो पाकिस्तान के मुताबिक रोजों को लेके चल रहे होते हैं, और अहले हदीस और देवबंद जो है सऊदीया के मुताबिक लेके चल रहे होते हैं, और इसके ऊपर कंफ्लिक्ट बना हुआ होता है उनके दरमियान, तो ये इलॉजिकल बात है कि सऊदीया या पाकिस्तान को देख के चल रहा है, अपने इलाके की रुकियत का एतबार होगा, और जहां पर चांद नजर नहीं आएगा वो इंशाल्लाह मैं आखिरी पॉइंट उसको भी डिस्कस करूंगा। बहरहाल ये कहना कि जी चूंकि सऊदीया में पहले चांद नजर आ जाता है, पूरी दुनिया में कहीं पर भी पहले चांद नजर आ जाए तो मुसलमानों की रमजान शुरू हो जाना चाहिए, उसके लिए मैंने जो आज एंटी वैनम दे दिया इंशाल्लाह आता क्यामत तक के लिए ये आर्गुमेंट कोई सामने नहीं रखेगा। सही मुस्लिम 2528 नंबर हदीस और फवाद अब्दुल बाकी की नंबरिंग में 1087 हजरत बाबिया के दौर के अंदर शाम में जुम्मे की रात को चांद नजर आया और मदीना शरीफ में एक दिन बाद नजर आया। लिहाजा सऊदीया की डाट की बजाय ये कहना चाहिए सऊदीया वालों को भी कि शाम और अफ्रीका के इलाकों को पहले देखा जाएगा, वहां पर सऊदीया से भी पहले चांद नजर आ जाते हैं बजाय सऊदीया, क्योंकि ये तो कहते हैं दुनिया में कहीं भी चांद नजर आ जाए तो रमजान शुरू हो जाना चाहिए, तो आप फिर सऊदीया की रटना लगाए, पाकिस्तान से जरूर पहले सऊदीया में नजर आता है, सऊदीया से भी पहले शाम में और अफ्रीका में चांद, अब अंदाज़ इंशाल्लाह ये नाम ही लेना सऊदीया का छोड़ देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये लॉजिकली बिल्कुल गलत है इनका आर्गूमेंट कि आप दुनिया के किसी दूसरे कोने में चांद नजर आ गया तो आपने यहां करना है। मेरे भाइयों आज से 50-60 साल पहले तक तो हमें पता ही नहीं था कि दुनिया में कहीं चांद नजर भी आया कि नहीं सिवाय अपने इलाके के, तो क्या वो 1400 साल के तकरीबन मुसलमान जो है किसी गलत मसले के ऊपर अमल करते रहे? और फिर इससे भी बढ़कर लॉजिक ये है एंटी वन और फकी वाला जवाब कि सऊदीया में जब दिन होता है अमेरिका में रात होती है, अमेरिका में जब रात आती है सऊदीया में दिन होता है, फिर अमेरिका वाले बेचारे क्या करते हैं?
جہاں پہ تیزی سے اسلام بھی پھیل رہا ہے, کروڑوں کی تعداد مسلمان موجود ہیں الحمدللہ. بلکہ پریڈکٹ کیا جا رہا ہے 2050 آن ورڈ مسلمانوں کی تعداد امریکہ میں سب سے زیادہ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو یہ لاجیکلی غلط ہے, یہ لوکلائز دین نہ بنائے اسلام کو. اسلام ایک یونیورسل دین ہے, آفاقی دین ہے, اس کو سب کے لیے رہنے دیں اور اللہ سے ڈر جائیں. اور میں نے سلف کے 5 حوالے دیے ہیں اور لوگوں نے کہا کہ وہ سلف میں تو جناب سلف میں بھی اختلاف تھا, سلف میں تو اجماع نقل کیا امام ابن عبد البر نے کہ اندلس کی رویت جو ہے خراسان کی رویت کے لیے کام نہیں آئے گی. اسپین اور افغانستان کا جو فرق ہے کتنا دور ہے, حالانکہ اسپین میں پہلے چاند نظر آ جائے گا لیکن وہ ان کے علاقے کے لوگوں کے لیے ہوگا, ان کے لیے نہیں ہوگا. بالکل کریے, پتہ نہیں کون سا بند کمرے میں بیٹھ کے اجماع کرواتے ہیں اور یہ کون سے سلف ہیں. یہ شاید ان کے سلف 14ویں صدی کے اندر آ کے شروع ہوتے ہیں, تو ان کو سلف کا مطلب ہی شاید نہیں پتا کہ یہ سلف تو پرانے 5 میں نے سلف کے حوالے دیے ہیں, امام ترمذی کا, امام ابن عبد البر کا, امام ابن خزیمہ کا, امام طحاوی کا اور امام نووی کا, کہ سب کے سب یہ باب باندھ رہے ہیں اسی حدیث کے اوپر مسلم شریف کی کہ اپنے علاقے کی رویت کا اعتبار ہوگا. علمی پوائنٹ نمبر 4, اب رہا یہ مسئلہ میرے بھائیوں کہ جی اتحاد امت دیکھیں جی بڑی ضروری ہے. یہ دیکھیں نا وہ ایکسپلائٹ کرنے کا ایک طریقہ ہے, جی امت کے لیے اتحاد کی بڑی ضرورت ہے, گلوبل مون سائٹنگ ہونی چاہیے. وہ تو میں نے کہا آج کے بعد یہ ان کی رٹ ختم ہو جائے گی, کیونکہ مسلم شریف سے میں نے ثابت کیا کہ سعودیہ سے بھی ایک دن پہلے شام میں چاند نظر آ گیا تھا. افریقہ اور شام میں سعودیہ سے بھی پہلے نظر آتا ہے. اب اتحاد امت انشاءاللہ ان کو بھول جائے گا, کیونکہ اب وہ تو اصل مسئلہ تھا کہ سعودیہ کے مطابق چلنا ہے, وہ تو ختم ہو گیا, تو اب اتحاد امت بھی ساتھ ہی ختم ہو جائے گا. تو یہ بالکل غلط ہے, گلوبل مون سائٹنگ پاسبل ہی نہیں ہے. اور یہ اتحاد امت کا بہانہ لگانا, تو پھر میں اس پہ اینٹی وینم اور پھکی دیتا ہوں کہ اتحاد امت کرے. سعودی عرب کا چینل پوری دنیا کے اندر نظر آ رہا ہے, تو آپ نمازوں کی ٹائمنگ بھی اپنی سعودیہ کے ساتھ کریں. آپ تھوڑا فرق پڑ جائے گا کہ سعودیہ والے جو ہیں وہ جب عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں, زہر کی نماز پڑھ رہے ہوں گے, ہم اس وقت عصر کی نماز پڑھ رہے ہوں گے, تو یہ فرق پڑ جائے گا. پھر آپ خود دیکھ لیں, پھر امریکہ والے تو وہ شاید جو ہے وہ فجر کی نماز پڑھ رہے ہوں گے اور عشاء کی نماز پڑھ رہے ہوں گے. تو اگر آپ نے اتحاد امت کرنا ہے تو یہ بھی کر کے دکھائیں. اگر آپ نے اتحاد امت کی رٹ لگائی ہے تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. بلکہ اس حوالے سے اگر تھوڑا سا غور و تفکر کریں تو ایسا کوئی اتنا فرق نہیں ہے. 28-29 روزے تو پوری دنیا کے مسلمان اکٹھے ہی رکھتے ہیں, ایک روزے کے فرق پڑتا ہے نا, تو اس میں کون سا اختلاف ہو گیا؟ اگر سعودیہ میں ایک دن پہلے شروع ہو گیا یا افریقہ میں سعودیہ سے بھی ایک دن پہلے ہو گیا, دین واٹ؟ زیادہ زیادہ ایک یا دو روزوں کا فرق پڑے گا. باقی 27-28 روزے تو سارے مسلمان اکٹھے رکھتے ہیں. اور اس مسئلے میں جو یہ اہل تشیع اور اہل حدیث کی طرف سے فتنہ کھڑا کیا گیا ہے گلوبل مون سائٹنگ کے اعتبار سے, میں اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرتا. اور یہاں پر میں ایک اور علمی بات بھی کر رہا ہوں کہ میرے بھائیوں, جہاں پر اللہ تعالیٰ نے یونٹی رکھنی تھی وہاں پہ رکھی ہوئی ہے خود, وہاں پر اللہ نے مقام بھی پھر ایک ہی رکھا ہے. اور وہ آپ دیکھ لیں حج کی جو ایکٹیویٹیز, 8 ذوالحجہ سے لے کر 12 ذوالحجہ تک 5 دن وہ ایک ہی مقام ہے. اور ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 189 سن بھی چکے کہ یسالونک عن الاہلہ قل ہی مواقیت للناس والحج, آپ سے چاند کے گھٹنے اور بڑھنے کے بارے میں پوچھتے ہیں, فرمائیے یہ تو اللہ تعالیٰ نے اوقات کے لیے اس کو کیا ہے اور حج کے اوقات کے لیے. تو حج کے اوپر اللہ نے امت کو متفق کیا ہے. وہ حج صرف مکی کی اسی ایکٹیویٹی کی وہاں پر ہی ہوتی ہے ان 5 دنوں کے اندر, اور وہاں پر سب کی ٹائمنگ سیم ہوتی ہے. لہذا جہاں پہ اتحاد امت تھا وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے خود کیا ہوا ہے. اور واقعی انٹرنیشنل گیدرنگ تو وہیں پر ہوتی ہے, وہیں پر اتحاد امت کی ضرورت بھی تھی. تو یہ اتحاد امت نہیں میں سمجھتا ہوں, یہ فساد امت ہے جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں تاکہ امت کے اندر تفریق اس حوالے سے ڈالی جائے. تو رؤیت ہلال کے حوالے سے میرا موقف ان احادیث اور آیات کی روشنی میں یہ ہے جو سلف کا فام بھی ہے کہ جو ایک پولیٹیکل باؤنڈری ہے, جغرافیائی حدود ہے, اس کو فالو کیا جائے. اور باقی یہ خلافت کا بہانہ کرنا کہ جی جب خلافت قائم ہوگی پھر کیا ہوگا, اس وقت تو سارے ہی ایک انٹر کو پائی جی تو ہوئے گی تو پھر تکیا جائے گا, پہلے ہی مصیبت کر کے بیٹھ جاؤ گے. اس وقت کا اجتہاد اس وقت ہوگا, اس وقت کے علماء بیٹھیں گے. آج کا اجتہاد اس وقت یہ ہے کہ الحمدللہ 57-58 اسلامی ملک ہیں, تمام کی باؤنڈریز الگ ہیں, تمام کے حکمران الگ ہیں. آج کے دور کی بات کریں, آپ تھریٹیکل کیسز کے اوپر بات نہ کریں. اس وقت ہر ملک کے اندر اپنی اپنی جو ہے وہ رؤیت ہلال کمیٹی جو ہے موجود ہے. اور ہمارے ملک کے اندر میں سمجھتا ہوں جتنی احتیاط کے ساتھ
रुकियत हिलाल कमेटी काम करती है दुनिया में कहीं नहीं। सऊदीया में भी कमेटी बैठती है लेकिन अक्सर औकात वो बाद में अनाउंसमेंट हो जाती है कि इस दफा हमने जो कि कैलेंडर फॉलो किया था एक रोजा खाया गया तो आप एक रोजे की कजा कर रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर पूरी पूरे एहतमाम के साथ तमाम बड़े बड़े जो चार मकातिब फिक्र हैं बरेलवी देवबंदी अहल हदीस और अहल तशय्यो उनके जय्यिद उलमा लल्लू पंजू उलमा नहीं जय्यिद उलमा उसके रुकन हैं साइन करते हैं। अब बाद में जो छोटे मोटे कीड़े बाहर निकल आते हैं और वो कहते हैं जी नहीं ये भी चांद काट देता है गवर्नमेंट कहने काट देता है जी ये गलत निकल आया इनकी तो कोई औकात ही नहीं है ना इनको कोई वर्थ देनी चाहिए क्योंकि आपके जो बड़े बाबे तो उन कमेटियों के अंदर लाखों रुपए तनख्वाह लेके बैठे हुए हैं उनके सिग्नेचर्स को आप वायलेट कर रहे हैं। वो तो बाहर निकल के नहीं कहते कि जी हम नहीं मानते वो तो साइन करके उठते हैं और वो गन पॉइंट पे भी नहीं होते पब्लिकली चीजें होती हैं तो ये बिल्कुल गलत है। और इस तरह के जो मुजरिम उलमा है जिनको मैं उलमाए क्राइम कहता हूं उलमाए किराम नहीं देखा उलमाए किराम जिनको मैं कहता हूं उलमाए प्राइम इज्जत वाले उलमा उनकी बदनामी का बायस भी ये उलमाए क्राइम ये मुजरिम उलमा बने हुए हैं और ये रिट ऑफ द गवर्नमेंट को चैलेंज करते हैं मुल्क के अंदर दो दो तीन तीन ईदें और ये रमजान करवाते हैं और फिर उल्टा मैसेजेस फॉरवर्ड करते हैं जी इत्तेकाफ एहतियातन एक दिन पहले ही बैठ जाए क्योंकि इस दफा चांद नहीं गलत नजर आया तो सही नहीं नजर आया तो ये नहीं हुआ तो वो नहीं हुआ। ऐसे उलमा को जो है वो रमजान मुबारक से दो दिन पहले ही कैद कर देना चाहिए जिस तरह अल्लाह ताला रमजान का चांद निकलते ही सरकस शयातीन को जकड़ देता है बुखारी मुस्लिम में आता है। इन जो सरकस शयातीन को मिनल जिन्नति वन नास जो जिन्नों में से भी है और इंसानों में से भी है इन उलमा को जकड़ दिया जाए रिट ऑफ द गवर्नमेंट को जो चैलेंज कर रहे हैं या इनको आप पैसे दे के तो उमरे पे भेज दें जिस तरह पिछले साल हुआ था पैसे दे के उमरे पे भेज दिया पिछली दफा सबने इकट्ठा किया और इनकी आप मुनासिबत देखेंगे सारा झगड़ा छोटी ईद के ऊपर करते हैं। कभी आपने देखा कि बड़ी ईद का झगड़ा हुआ हो कभी सुना इसका मतलब है ये कोई अपनी पॉलिटिकल गेम्स कर रहे होते हैं। भाई अगर चांद का फर्क आता है रुयत हिलाल कमेटी को हमेशा रमजान के अंदर ही गलती लगती है क्या जुल्हिजा का जब चांद देखा जाता है उसमें कोई गलती नहीं लगती मुहर्रम के चांद के ऊपर कोई गलती नहीं लगती है वहां पे आप देखेंगे हमेशा कट्ठी ईद हो रही होती बड़ी छोटी ईद के अंदर मसला खड़े वो हो सकता है वो मेरा लेक्चर सुन के वड्डी से भी करना शुरू कर दे मेरे घाटे में फिट करियो वैसे मैं इनको बता रहा हूँ। और फिर आप देखें ये एक खास इलाका है हमारा ये जो केपी है खैबर पख्तूनख्वा जिसके अंदर ये फितना खड़ा होता है आप पिछली 25-30 साल की हिस्ट्री निकाल लें आपको हमेशा 29 रोजे मिलेंगे। ये कौन सा चांद है जो हमेशा 29 का होता है 30 आपको कभी नहीं मिलेगा हमेशा 29 चांद निकालने की भी जल्दी रमजान का और रमजान के खत्म करने की भी जल्दी आप बिल्कुल हिस्टोरिकल डाटा इकट्ठा कर रहे हैं। ये तो मुझे खुद एक उस इलाके के बंदे ने बताया कि जी मैंने तो अपनी होश के अंदर जो कभी 30 रोजे नहीं देखे और वाकई भी मैंने गौर तफक्कुर किया वाकई 29 ही हो गए 30 नहीं कभी हुई वो जल्दी जो होती है निकालने की तो फौरन निकाल लेते हैं। तो ये सारी पॉलिटिकल गेम्स हैं और मैं इसलिए इन उलमा के ऊपर मैं समझता हूँ मेरा दीनी फरीजा है इन उलमा क्राइम को नंगा करना जो उलमा प्राइम इज्जत वाले उलमा की बदनामी का बायस बनता है। और मैं फिर वही बात करूंगा कि सूरतुल आराफ की आयत नंबर 175 और 176 में अल्लाह ताला ने इनको कुत्ते की मिसाल बयान किया है उलमा सू अल मुस्तदरकिल हाकिम में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3258 नंबर हदीस है कि ये बलआम बिन बाउरा के बारे में नाजिल हुई आयत सूरतुल आराफ आयत नंबर 175-176 जिसमें आता है कि वो पस्ती में गिर गया वो जो आलिम था जब वो उलमाए सू में शामिल हुआ और वो जुबान हांफता रहता है कुत्ता जिस तरह से जुबान हांफता है कोई चीज मिले तब भी हांफे ना मिले तब भी हांफे लालच की वजह से। इल्मी पॉइंट नंबर 5 भाइयों जिन इलाकों में और मुल्कों में चांद नजर नहीं आता तो वो अपने सबसे करीबी इलाके को फॉलो करें टाइम जोन के एतबार से ना कि सऊदीया और अफ्रीका और पाकिस्तान की तरफ देखें। अब तो ज्यादातर लोग वैसे अफ्रीका की तरफ देखेंगे बैठ ये छड़ोल छोड़ देती है ना सही सनद ना सही मुस्लिम शरीफ को अफ्रीका और शाम के अंदर मदीना से भी मक्का से भी पहले चांद नजर आ जाता है। तो इनको देखने की बजाय अपने करीबी इलाकों को देखें और ये जो जिद बनाई हुई है देवबंद और अहले हदीस ने कि हमने सऊदीया को फॉलो करना है और वो कहते हैं जी सऊदीया चूंकि पहले नजर आ जाता है तो इनको तो आप सऊदीया की बजाय शाम और अफ्रीका को फॉलो करना चाहिए। रहे पाकिस्तानी जो बरेलवी हैं वो कहते हैं हमने पाकिस्तान को फॉलो करना है तो वो भी अकल के नाखून लें पाकिस्तान को सऊदीया को अफ्रीका को छोड़े बल्कि जो आपके बिल्कुल करीब तरीन इलाका है जो भी पड़ता है आपको उसके मुताबिक फॉलो करने की कोशिश करें। बाकी रहा कुतबैन का मसला जहाँ पे 6 महीने का दिन और 6 महीने की रात होती है उसके वाले से सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक सही मुस्लिम में 7373 और मिशकात में 5475
जो मैंने दज्जाल के ऊपर लेक्चर दिया था मसला 133 उसमें भी बयान की थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल जब दुनिया में आएगा तो वो 40 तक फिरेगा, 40 दिन तक दुनिया में, जिसमें से पहला दिन जो है वो साल का होगा, दूसरा दिन जो है वो एक महीने का होगा, तीसरा जो है वो एक हफ्ते का, और फिर नॉर्मल दिन होंगे। तो साहबा ने पूछा हम नमाजों का क्या करेंगे, तो आपने फरमाया उसी एतबार से अंदाजा मुकर्रर कर लेना, यानी घड़ियों के एतबार से। और अभी भी आप देखें वहां पर घड़ियों के एतबार से टाइमिंग सेट होती है, और दिन के वक्त सूरज भी नजर आ रहा है, तो यहां से भी जब पाकिस्तानी फौजी गए तो वो इशा की नमाज पढ़ रहे थे, सूरज सामने नजर आ रहा था, घड़ियों के एतबार से टाइमिंग बनी हुई है, वहां पर घड़ियों को फॉलो किया जाएगा। बहरहाल ये जितने इज्तिहादी इशू हैं, चाहे वो मून साइटिंग हो या बाकी, इसके हवाले से आप अपने दलाइल जरूर सामने रखें, लेकिन किसी के ऊपर कुफर का फतवा ना लगाएं, उसको इस्लाम से बाहर ना निकालें, और इसको इज्तिहादी इशू रहने दें, और बुखारी और मुस्लिम की उस हदीस को याद करें। इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक बुखारी में 4119 और मुस्लिम में 4602। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं गज़वा अहज़ाब के मौका पर जब बनू कुरैज़ा ने बद अहदी की और हजरत जिब्रील के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का ये हुक्म मिला कि अब इनको बद अहदी की सजा देनी है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असर की नमाज कोई नहीं पढ़ेगा मगर बनू कुरैज़ा के किले के पास जाकर। तो सहाबा इकराम वहां से रवाना हुए। अब वो असर की नमाज रास्ते में उसका टाइम गुजर गया, ग़ुरूब आफ्ताब का वक्त करीब था, तो बाद असहाब ने रास्ते में असर की नमाज पढ़ ली, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थीम को फॉलो किया कि आपका मकसद था कि जल्दी पहुंचा, ये नहीं था कि नमाज ही छोड़ देनी है, तो उन्होंने नमाज पढ़ ली। दूसरों ने कहा नहीं, हम ज़ाहिरी अल्फाज पे अमल करेंगे, हम वहां जाकर नमाज पढ़ेंगे। वहां जाकर उन्होंने नमाज पढ़ी, और वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुकदमा पेश किया गया कि आप बताएं कि ये ठीक है या ठीक, वो ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों के बारे में कुछ भी इरशाद नहीं फरमाया, दोनों ही को एंडोर्स फरमाया, किसी पर नाराजगी का इजहार नहीं फरमाया, हालांकि बिल्कुल 180 डिग्री काम किया था। एक ने नमाज कज़ा करके पढ़ी, उन्होंने ज़ाहिरी अल्फाज के ऊपर अमल किया, और दूसरों ने थीम को फॉलो किया। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने जो मौकिफ अडॉप्ट किया है मून साइटिंग के ऊपर, उसमें ज़ाहिरी अल्फाज तो मिन अन मौजूद है, और साथ ही साथ थीम भी है, और लॉजिकली मैंने तमाम चीजों के अल्हम्दुलिल्लाह जवाब दे दिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह।